हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। कैसे हो आप? उम्मीद करते हैं अल्लाह के हुक्म से आप सभी खैरियत से होंगे। आज हम आपको जो वीडियो बता रहे हैं वो वायरस के लिए है। जैसे कोरोना वायरस, खांसी जुकाम का वायरस, बुखार का वायरस, किसी भी प्रकार का वायरस हो उसके लिए बहुत ही अच्छा फार्मूला है। इसमें लगभग 30-31 दवाएं हैं जो आसानी से आपको पंसारी की दुकान से मिल जाएगी। आप इसको इस्तेमाल कीजिएगा और इंशाअल्लाह बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है इसका। जो हमारे हकीम जन हैं वे तो सब जान जाएंगे हाँ कि वाकई सारी जड़ी बूटी जो है इसमें वायरस को ख़त्म करने की है। कोरोना हो, खांसी हो, जुकाम हो, नज़ला हो, बुखार हो, कैसा भी वायरस हो, इंशाअल्लाह उस सब में बहुत ही अच्छी दवा है। आप इसको नोट कर लीजिएगा। वैसे हम लिख कर भी डाल देंगे, आप उसमें देख लीजिएगा कि क्या है। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना और चैनल को हमारी सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों को भी हमारी वीडियो भेजना। चलिए आप नोट कर लीजिएगा इसमें हम क्या क्या मिलाते हैं। इसमें 50 ग्राम अड़ूसा है और 50 ग्राम अर्जुन की छाल है, 50 ग्राम गिलोय, 50 ग्राम सिरस की छाल और 50 ग्राम अपमार्ग, 50 ग्राम तुलसी है और 50 ग्राम तालिस पत्र है और 50 ग्राम पुदीना है, 25 ग्राम बनफशा है, 50 ग्राम उदंबर छाल है और 25 ग्राम बनफशा के बाद हम इसमें क्या लेते हैं 25 ग्राम केटेली और 25 ग्राम पिया बांसा, 25 ग्राम पीपल की छाल और 25 ग्राम नीम की छाल लेते हैं और 25 ग्राम चिरायता, 25 ग्राम कुटकी, 25 ग्राम काल मेघ, 25 ग्राम कुटज, 25 ग्राम रक्त चंदन, 25 ग्राम रोहेड़ा। ये रोहेड़ा भी आपको पंसारी की दुकान से आसानी से मिल जाएगा। 25 ग्राम सरफोंका, 25 ग्राम पुनर्वा मूल, 25 ग्राम आंवला और 25 ग्राम चित्रक मूल, 25 ग्राम खैर की छाल, 25 ग्राम मुलहटी और 25 ग्राम इसमें अशोक की छाल लेनी है आपको और 25 ग्राम अकरकरा और 25 ग्राम गोखरू, 25 ग्राम अरंडी। ये सभी दवाएं आप लाकर पंसारी के यहाँ से इसको कूट कर चूर्ण बना लीजिएगा और जब चूर्ण बन जाए आपका, इसको कांच की शीशी में रख लीजिएगा। और आपको क्या करना है, 1 चम्मच छोटी हल्की मतलब 1 गिलास पानी में लो, उसमें डालकर उसको काढ़ा बना लो। जब आपका काढ़ा तैयार हो जाए, 1 कप से भी कम पानी रह जाए, सुबह खाली पेट और ऐसे ही दोपहर को खाने के बाद हल्की 1 चम्मच चूर्ण की लो, उसका काढ़ा बनाओ और ऐसे ही शाम को 1 चम्मच हल्की चूर्ण की लो, उसका काढ़ा बनाओ। आप इस तरह काढ़ा बनाकर तीनों टाइम लो, इंशाल्लाह पहले दिन से आपको आराम लगना शुरू हो जाएगा। आपका कैसा भी वायरस हो, खांसी हो, मलगम जम गया हो, बुखार हो, वायरल बुखार हो, टाइफाइड हो, कोरोना वायरस की शुरुआत हो, कोरोना वायरस हो गया हो, तो उस सब में ये जो हमने आपको दवा बताई आप पंसारी की दुकान से ले आइएगा। सारी दवाएं आपको आसानी से मिल जाएगी, कोई भी दवा ऐसी नहीं है जो आपको मिले ना। आप इसका इस्तेमाल करिए और इंशाअल्लाह हर मर्ज़ में जो हमने बताया उसमें फ़ायदा होगा। आपको पहले दिन से ही आराम लगना शुरू हो जाएगा। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। अल्लाह हाफिज़।